Did you know that भाई with वीडियो just a को few पूरा simple एंड तक steps, देखें। you ये can देखें easily भाई connect पाइप PVC को pipes कैसे quickly and जो ही securely लगाता है ज़बरदस्त तरीके से, without ज़बरदस्त needing आइडिया a से लगाता professional? है। देखिए जी, पहले उन्होंने ट्राई किया, ऐसा सही नहीं है। अभी दोबारा फिर ट्राई करेंगे। ये दूसरी टेक्निक बड़ी ज़बरदस्त है भाई की। वीडियो को पूरा देखेंगे तो पूरी समझ आएगी आपको। वेल डन भाई, वेल डन। देखिए दोनों साइड में उन्होंने बराबर कटिंग कर लिया है। ये देखें, छोटा सा एक कट मारा है, दोनों पाइप में छोटा छोटा सा कट मारेंगे। ये देखो पाइप को पाइप के अंदर कैसे डालते हैं। ये देखें, वेरी गुड आइडिया भाई, ज़बरदस्त आइडिया भाई का। वेल डन भाई, वेल डन, क्या बात है भाई की। अभी ऊपर से टेप मार देंगे, ज़बरदस्त जॉइंट होगा। वेल डन भाई, क्या बात है भाई, क्या ज़बरदस्त आइडिया दिया भाई ने।